हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो ये गाड़ी है माज़दा का एक्सेला है। तो आपको मैं इसका दिखला देता हूँ पीछे से। और ये 2006 मॉडल है। और इसमें जो प्रॉब्लम हो रहा है ना कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा, और इसका जो प्रॉब्लम था कि मेन रिले ऑन नहीं कर पा रहा था। तो हम लोग ने इसका प्रॉब्लम को पहले चेक किया। सॉर्ट आउट करने के बाद मैं आप लोग को वीडियो बना रहा हूँ कि पहला तो इसका ईसीएम में बहुत ज़्यादा मतलब को कपलिंग में कार्बन आया हुआ था, तो उसको हम लोग ने क्लीन किया। और उसके बाद जब हम लोग ने ईसीएम को खोला तो खोलने के बाद हम लोग को एक और फॉल्ट दिखा है, दिखला रहा हूँ मैं आप लोग को। ये दो जो रेजिस्टेंस भी बोल सकते हैं, तो ये दोनों टूटा हुआ था, इसका जो सोल्डिंग उखड़ा हुआ था। तो हम लोग ने इसको सोल्डिंग कर दिया है। करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह इसका गाड़ी हम लोग का स्टार्ट हो गया। तो हम लोग ने इसको पूरा फिट किया और गाड़ी स्टार्ट हो गया है। तो वो वीडियो नहीं बना पाए हैं, लेकिन ये जैसा कि आप वीडियो देख सकते हैं तो इसका हम लोग ने कंप्लीट किया है। बस यही फोल्ड था। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अच्छा तरीक़ा से हमेशा कपलिंग देखिए कि शॉर्ट ना करें। मिलते हैं, बाय।